जी अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं? ठीक है। ये हमारी कंस्ट्रक्शन साइट है कमर्शियल की, और 2 दिन पहले हमने इसके कॉलम्स की जो है वो भराई की थी। तो कॉलम्स देखें माशाल्लाह कितने खूबसूरत निकले हैं कॉलम, ये देखें माशाल्लाह। और ये दूसरा कॉलम है, तो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन रिज़ल्ट है। तो इसमें यह है कि एक थोड़ा सा टेक्निकल चीज़ है, जब भी कॉलम्स की भराई करवानी है तो इसमें वो लाजमी यूज़ करना है वाइब्रेटर। वाइब्रेटर अब यूज़ करेंगे तो इसके अंदर थोड़ी हवा होती है, क्योंकि चारों तरफ से ये कवर्ड होता है, तो वाइब्रेटर चलने से ना उसके अंदर से हवा बिल्कुल निकल जाती है। तो ये इसकी ना फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है कॉलम्स की। ये देखें माशाल्लाह, ये देखें कितने खूबसूरत है माशाल्लाह।